पतला पोहा चिवड़ा रेसिपी। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं पतला पोहा का चिवड़ा बनाने वाली हूँ और उसकी रेसिपी आपसे शेयर करूँगी। जिसके लिए मैंने लिया है 250 ग्राम्स 250 ग्राम पतला पोहा, 150 ग्राम मैंने तेल लिया है, नमक स्वाद अनुसार, 1 टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर लिया है, 4 मैंने हरी मिर्च को बारीक कट करके लिया है, कुछ बादाम लिए हैं, 100 ग्राम मैंने मूंगफली ली है, 2 पिंच हींग, कुछ करी पत्ता और 1 टीस्पून शक्कर। तो चलिए बनाते हैं पतला पोहा का चिवड़ा। फ्रेंड्स, पतला पोहा चिवड़ा बनाने के लिए सबसे पहले आपको ये पतला पोहा है उसको रोस्ट करना है। अभी ये कढ़ाई गर्म हो चुकी है, गैस लो फ्लेम में है। मैं अभी ये पोहा को रोस्ट कर लूँगी। पोहा को मैं पैन में डाल रही हूँ। आपको ये पोहा को रोस्ट करना है, इसका कलर चेंज होने तक। और रोस्ट करते वक्त आप पोहा को थोड़ा हिलाते रहिए। पाँच से 6 मिनट ये पोहे को मैंने रोस्ट कर दिया। अभी देखिए हल्का सा इसका कलर चेंज हो गया है और पोहा भी क्रिस्पी हो गया है। वैसा हाथ में आप लोगे तो ऐसा चूर चूर होना चाहिए। अभी आप गैस बंद कर दीजिए। पोहा रोस्ट होने के बाद में मैंने ये गैस बंद कर दिया है। अभी इसे मैं एक बाउल में निकाल दूंगी। फ्रेंड्स, अभी पोहा रोस्ट होने के बाद में अगला प्रोसेस हमें ये करना है कि हमें मूंगफली को फ्राई करना है। अभी पैन में तेल गरम हो चुका है, गैस लो फ्लेम पे है। अभी मैं इसमें डालूंगी मूंगफली। हल्का सा मूंगफली को आपको फ्राई करना है, इसका कलर चेंज होने तक, करीबन आधा मिनट। अभी आधा मिनट हो गया है और देखिए ये मूंगफली का कलर भी अभी चेंज हो गया है। अभी इसे मैं कढ़ाई से निकालूंगी। मूंगफली को मैंने कढ़ाई से निकाल कर टिश्यू पेपर पे रख दिया है। अब मैं इसमें डालूंगी बादाम, और बादाम को भी हल्का सा फ्राई कर लूंगी, हल्का सा थोड़ा कलर चेंज होने तक। फ्रेंड्स, अभी ये बादाम फ्राई हो चुके हैं। इसे अभी मैं तेल से निकाल कर उसी टिश्यू पेपर पे डाल रही हूँ जिस पे मैंने मूंगफली निकाली थी। मूंगफली और बादाम फ्राई होने के बाद में अभी अगला प्रोसेस ये है कि मैंने पैन में 3 से 4 बड़े चम्मच तेल लिया है और गैस लो फ्लेम पे है। अब मैं उसमें डालूंगी ये कटी हुई हरी मिर्च, हरी मिर्च को हमें थोड़ा सा फ्राई करना है, करीबन आधा मिनट। हरी मिर्च अब फ्राई हो गई है। अब मैं इसमें डालूंगी कड़ी पत्ता, इसे भी हल्का सा फ्राई करना है। कड़ी पत्ता फ्राई होने के बाद में इसमें मैं डालूंगी हींग, थोड़ा सा हिला दूंगी। अब इसमें मैं डालूंगी हल्दी। हल्दी को भी अच्छी तरह से मिक्स कर देना है और हल्का सा उसे फ्राई होने देना है। हल्दी हल्का सा फ्राई होने के बाद में इसमें मैं ये जो तला हुआ मूंगफली और बादाम है वो डाल दूंगी। मिला दूंगी सब अच्छी तरह से। अब इसमें डालूंगी नमक स्वाद अनुसार और शक्कर।
और ये अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी, मिला दूंगी। अब मैं इसमें डालूंगी ये रोस्ट किया हुआ पोहा। अब ये अच्छी तरह से मिला देना है। पोहा अच्छी तरह से मिला देना है कि ये सारा मिक्स हो जाए अच्छी तरह से। फ्रेंड्स अभी देखिए ये पोहा अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अभी ये पतला पोहा का चिवड़ा तैयार हो गया है। अभी मैं गैस बंद कर दूंगी। ये पतला पोहा चिवड़ा ठंडा होने के बाद में आपको इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर देना है। फ्रेंड्स अभी मैंने ये पतला पोहा का चिवड़ा को सर्व कर दिया है। आप इसे नाश्ते में खा सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो के नीचे जो लाइक बटन होता है उसे क्लिक कीजिए। बाय फ्रेंड्स।